तो फ्रेंड्स आप सभी का ना एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप पुराने से पुराने फ़ोन की आवाज़ को कैसे बढ़ाइएगा। जी हाँ गाइस, अगर आपके पास कोई ऐसा फ़ोन है जिस फ़ोन में ना स्पीकर से जो आवाज़ आता है वो बहुत ही कम आता है, सादा दोस्तों जब भी किसी से कॉल पे बात करते हैं तो यहाँ से जो आवाज़ आता है वो भी बहुत ही कम आता है। और ऐसे में दोस्तों आप ये सोच रहे हैं कि हम उस फ़ोन में ना नया स्पीकर डलवाएं, तो दोस्तों यहाँ पे ना आप इस वीडियो को बारीकी से और लास्ट तक देख लीजिए। देन आप अपने फ़ोन के अंदर में ना दो सेटिंग कर दीजिएगा। ये दो सेटिंग करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन के स्पीकर के जो आवाज़ आता है ना वो बिल्कुल बढ़ जाएगा, 500% से भी ऊपर बढ़ जाएगा। सादा दोस्तों जब भी किसी से कॉल पे बात करते तो यहाँ का जो आवाज़ आता है वो भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लाउड हो जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस भी कंपनी का फ़ोन है उस फ़ोन के ना सेटिंग को ओपन कर लीजिएगा। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ना आप ऊपर में ही या थोड़ा सा नीचे में साउंड नाम का एक सेटिंग मिलेगा जिस पे आपको चले जाना है। साउंड नाम के सेटिंग पे जाइएगा, नीचे की ओर स्लाइड कीजिएगा, यहाँ पे साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट नाम का एक सेटिंग मिलेगा जिस पे चले जाना है। एडेप्ट साउंड है जिसको ऑन करना है और देन इस ग्रीन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। 30 साल यहाँ पे बढ़ गया साउंड, ठीक है, यानी 30 साल से ऊपर वाला जो साउंड सुना था वो बढ़ गया है। इससे ऊपर भी बढ़ाना चाहते हैं तो 30 से 60, 60 से ऊपर भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये पहला नंबर का सेटिंग था जिससे आप यहाँ पे ना आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। सच बता रहा हूँ, ये आवाज़ इंक्रीज होता है। अगर ये स्पीकर का आवाज़ बढ़ा है, यहाँ का भी आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं कॉल पे भी, तो आप ये जो देख सकते हैं साउंड फॉर यू है, ये दोनों हटाकर सबसे ऊपर वाला मीडिया एंड कॉल वाला ऑप्शन पे डाल दीजिए ताकि इसका और इसका दोनों का आवाज़ यहाँ पे बढ़ जाएगा। तो ये तो पहला नंबर का ट्रिक था जो सेटिंग से था। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेगा कि ये सेटिंग ना हमारे फ़ोन में नहीं दिया हुआ है। तो जो मैं आपको दूसरा नंबर का सेटिंग बता रहा हूँ, ये आपको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको फ़ोन में ये सेटिंग दिया हुआ है या नहीं दिया हुआ है। सिंपली आप उस फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को इंक्रीज करना चाहते हैं तो ऐसे में ना आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। देन सर्च करने वाले ऑप्शन पे जाना है। प्ले स्टोर में आपको एक ऐप को सर्च करना है जिसका नाम है साउंड बूस्टर। अब दोस्तों ये जो ऐप है ना ये बहुत ही कमाल का है। ये एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। ये बहुत ही कम MB का है और ये एप्लीकेशन हर जगह काम करता है। जहाँ भी आपको लगता है कि स्पीकर का आवाज़ कम पड़ रहा है वहाँ पर आप नोटिफिकेशन स्लाइड करके इसको ना बड़ी आसानी से आवाज़ बढ़ा सकते हैं। सिंपली आप सबसे पहले इसको ओपन करके सेटिंग को यहाँ पे फुल कर देना है, देख लेना है कि इससे आवाज़ बढ़ा या नहीं बढ़ा। नहीं बढ़ रहा है देन सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने का दोस्तों ये जो साउंड बूस्टर है जिस पर आपको जाना है, ये देखिए 60% तक ही है। 70 कर सकते हैं, 80 कर सकते हैं, 90, 100 ये भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको देख लेना है। अगर यहाँ पे अगर कोई एप्लीकेशन के अंदर में काम कर रहे हैं वहाँ पे साउंड कम लगा है, नोटिफिकेशन सेलेक्ट कीजिएगा, इसको ऑन कीजिएगा, देन यहीं से आप साउंड को बूस्ट कर पाइएगा। तो इस तरीक़ा से दोस्तों जो दो सेटिंग बताया हूँ, इन दोनों सेटिंग की मदद से आप पुराने से पुराने फ़ोन के आवाज़ को ना इंक्रीज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, ठीक है। एक बार आप चेक करके जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।